दोस्तों, ये लड़का जैसे ही कांटा को फेंकता है तो जाकर कांटा बॉक्स में फंस जाता है और रस्सी को खींचता है तो रस्सी टूट जाता है। तभी ये बंदा कहता है ये बॉक्स हमारे किस्मत में नहीं है। फिर लड़का कहता है तू सब्र कर, अभी कोई जुगाड़ लगाता हूँ। तभी नाव को देकर कहता है अरे भाई वो देख जुगाड़ हो गया, और जाकर नाव को धक्का देने लगते हैं। तभी नाव वाले आते देकर कहता है अरे भाई तुम लोग नाव क्यों ले जा रहे हो, रुको। फिर बंदा कहता है भाई यही है नाव वाला। तब लड़का कहता है आने दे, नाव चोरी थोड़ी कर रहे हैं। फिर आकर नाव वाला कहते हैं ये हमारा नाव क्यों लेकर जा रहे थे। तब लड़का कहता है भाई नदी में बॉक्स बह के जा रहा था, उसे पकड़ने के लिए नाव लेकर जा रहे थे। तभी मौलवी कहता है बॉक्स में जेवरात पैसा हो सकता है, इनको नाव दे देते हैं और बॉक्स निकलते ले लेंगे। फिर मौलवी लड़का से कहता है देखो नाव देंगे लेकिन साथ चलेंगे। तब लड़का कहता है ठीक है चलो, बोलकर चले जाते हैं। तभी ये दोनों आदमी मछली डीजल चुरा लेते हैं। तभी बॉक्स को पकड़ लेते हैं, लेकिन अब बॉक्स से जो निकला है उसे देखने से पहले शिव का नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। फिर बॉक्स खुलता है तो चिट्ठी होता है। दरअसल